अस्सलाम वालेकुम। एक नया मगरबी सिलसिला आज मंगल 8 अप्रैल की दोपहर से पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों पर असरअंदाज होने का इम्कान है, जिसके बादल ताज़ा तरीन सैटेलाइट तस्वीर के मुताबिक नए मगरबी सिलसिले के बादल सुबह से ही बलूचिस्तान के रास्ते से पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में दाखिल होना शुरू हो चुके हैं। बलूचिस्तान के कई मकाम पर जहाँ पर गहरे बादल बन चुके हैं, वहाँ पर रिमझिम बूंदाबांदी का सिलसिला भी वक्फे वक्फे से शुरू हो चुका है। ये बादल मजीद आज 8 अप्रैल मंगल के रोज दोपहर के बाद से शिद्दत अख्तियार करके पाकिस्तान के बहुत सारे इलाकों को अपनी लपेट में लेंगे और कई मकाम पर जबरदस्त मतलब अबर आलूद हो जाएगा और कई मकाम पर मौसम ठंडा हो जाएगा, जिसके बाद पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में बारिशों का सिलसिला शुरू होगा। मोहतरम नाज़रीन, आज मंगल 8 अप्रैल के मौसम की बात की जाए तो उम्मीद की जा रही है कि आज पाकिस्तान के बहुत सारे इलाकों में मतलब अबर आलूद रहने के अलावा बारिशों के इम्कान है। कहाँ कहाँ पर बारिशें मुतवक्किल हैं, इस हवाले से बड़ी अपडेट पेश खिदमत है। अगर वीडियो पसंद आए लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मौसम के हवाले से हर आने वाली नई अपडेट आप तक बर वक्त पहुंच सके। पाकिस्तान के बहुत सारे इलाकों में मतलब अबर आलूद रहने के अलावा बारिशों के इम्कान हैं। कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, कोयटा समेत सुबह बलूचिस्तान, कराची समेत सुबह सिंध के भी कई मकाम, इसके अलावा पंजाब के तमाम शुमाली और वस्ती इलाकों, इसके अलावा जनूबी इलाकों में भी ज़्यादातर मकाम पर मतलब अबर आलूद रहने का इम्कान है। मोहतरम नाज़रीन, अगर बारिशों के हवाले से बात की जाए तो उम्मीद की जा रही है आज मंगल दोपहर के बाद से लेकर शाम रात के दौरान कोयटा समेत सुबह बलूचिस्तान के बहुत सारे इलाकों जिसमें तुरबत, गवादर और माला, जीवानी, पसनी, कोयटा, जरत, चमन, पेशीन, किला सैफुल्ला, किला अब्दुल्ला, जोब, मुस्तखिल, शहरानी, बारखान, कोल्हू, तफ्तान, नुकंडी, दालबंदीन और इसमें इलाके हैं। जबकि पिशावर, चित्राल, दीर, सवात, एबटाबाद, बडग्राम, मानसेरा, कोहिस्तान, हरीपुर, शांगला, टांग, बुनीर, करक, डेरा इस्माइल खान, खैबर चारसदा, नौशहरा, सवाबी, बुनीर, कुरुम, बजौर, वजीस्तान, टांग और इनसे इलाके यानी कि ज़्यादातर मकामात। जबकि कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान के बहुत सारे इलाकों में इस दौरान अगर हम बात करें खित्ता पटवार के मुख्तलिफ इलाकों, इस्लामाबाद, रावलपिंडी समेत पाकिस्तान के बहुत सारे इलाकों में ज़्यादातर मकामात मतलब अबर आलूद रहने के अलावा बारिशों के इम्कान हैं। इस दौरान पाकिस्तान के बहुत सारे इलाकों में आज 8 अप्रैल मंगल के रोज ज़्यादातर मकामात पर आसमान पर बादल देखने को मिलेंगे, जहाँ पर बादल गहरे बनकर गुजर गए, रिमझिम बूंदाबांदी हल्की बारिश दे जाए तो सरप्राइज नहीं होगा। मोहतरम नाज़रीन, उम्मीद की जा रही है कि आज से मगरिबी सिलसिले का आगाज होगा, जो कि दोपहर के बाद से शिद्दत अख्तियार करके बादलों की सूरत में पूरे पाकिस्तान को अपनी लपेट में लेगा। जैसा कि आप नक्शे में भी देख सकते हैं, कराची से सुबह सिंध के बहुत सारे इलाकों जिसमें घमबट, रानीपुर के इलाके हैं, शहदाद कोट, नगर परकर, थर परकर, कराची, हैदराबाद, ठट्ठा, बदीन, केटी बंदर, सजावल, मकली, उमरकोट, इस्लाम कोट, नगर परकर, थर परकर, टंडो मोहम्मद खान, टंडो अलायार, सखर, लाड़काना, जैकबाबा, जामशोर, मटेर, कश्मीर, घोटकी, खैरपुर, मीरस के इलाके काबिल जिक्र हैं, घमबट के इलाके हैं, शहदाद कोट के इलाके हैं। इनके तमाम जिलों, तहसीलों और इनके छोटे से छोटी और बड़ी से बड़ी तमाम इलाकों में ज़्यादातर मकामात पर मतलब अबर आलूद रहने के अलावा हल्की बारिश के इम्कानात मौजूद हैं। उम्मीद की जा रही है कि मोहतरम नाज़रीन ये इम्कानात आइंदा आने वाले 2 से 3 दिन जारी रहेंगे, यानी 10 अप्रैल तक वक्फे वक्फे से रोजाना की बुनियाद पर बादल बनने। इस दौरान कराची से सुबह सिंध, कोयटा से सुबह बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान के तमाम इलाकों में मतलब अबर आलूद रहने के अलावा बारिशों के इम्कान हैं। इस दौरान बाज़ मकामात और बाज़ इलाके ऐसे भी होंगे जहाँ पर बादल बनेंगे लेकिन आसमान की खूबसूरती के लिए होंगे। इन बादलों में इतनी शिद्दत नहीं होगी कि किसी अच्छी बारिश का सबब बन सके, ताहम अगर गहरे बादल बनकर बारिश का सबब बन जाए तो सरप्राइज नहीं होगा। मोहतरम नाज़रीन, उम्मीद की जा रही है कि बुध 9 अप्रैल के रोज भी पाकिस्तान के बहुत सारे इलाकों में बारिशों के इम्कान हैं। यह सिलसिला मजीद शिद्दत अख्तियार करके पाकिस्तान के बहुत सारे इलाकों जिसमें जनूबी पंजाब, वस्ती पंजाब, शुमाली पंजाब, कोयटा से सुबह बलूचिस्तान, कराची से सुबह सिंध, इसके अलावा कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान के बहुत सारे इलाकों में जबरदस्त बारिशों का सबब बनेगा। खित्ता पटवार के मुख्तलिफ इलाकों, इस्लामाबाद, रावलपिंडी, मरी और गलियात के मुख्तलिफ इलाकों में भी कई मकामात पर जबरदस्त बारिशें मुतवक्किल हैं और पहाड़ों पर शदीद बर्फबारी का इम्कान मौजूद रहेगा। मोहतरम नाज़रीन, उम्मीद की जा रही है कि यह मगरिबी सिलसिला 10 अप्रैल यानी जुमेरात के रोज भी पाकिस्तान के कई मकामात पर असरअंदाज होगा। उम्मीद की जा रही है कि 8 से लेकर 10 अप्रैल के दौरान पाकिस्तान के तमाम शुमाल से लेकर जुनूब तक ज्यादातर मकामात पर आइंदा आने वाले 3 दिनों के दौरान मतलब अबर आलूद रहेगा। आज दोपहर के बाद से मतलब अबर आलूद होना शुरू होगा, जो कि 10 अप्रैल की शाम रात तक जारी रहने का इम्कान है। 11 अप्रैल जुम्मा से उम्मीद की जा रही है कि यह मगरिबी सिलसिला मजीद शिद्दत अख्तियार करके पाकिस्तान के शुमाली इलाकों को मुतासर करेगा, जबकि जनूबी इलाकों से कहीं पर हल्के कहीं पर गहरे बादल मौजूद होंगे 11 अप्रैल यानी जुम्मा के रोज़, लेकिन किसी भी बारिश का जो है इम्कान 11 अप्रैल जुम्मा के रोज़ मौजूद नहीं होगा। यह मगरिबी सिलसिला मजीद शिद्दत अख्तियार करके कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, खित्ता पटवार के मुख्तलिफ इलाकों और शुमाल मशरकी पंजाब जिसमें लाहौर के इलाके हैं, इन तमाम इलाकों में ज़्यादातर मकामात पर अच्छी बारिश का सबब बनने का इम्कान मौजूद है। मोहतरम नाज़रीन, अगर शहरों के नाम और उनकी तफसीलात बयान की जाए तो उम्मीद की जा रही है कि खित्ता पटवार के मुख्तलिफ इलाकों, इस्लामाबाद, रावलपिंडी, मरी, अटक, चकवाल, झेलम, नारोवाल, सियालकोट, लाहौर, उकाड़ा, पाक, पता, फैसलाबाद के इलाके का भी जिक्र है। इसके अलावा अगर हम बात करें मुल्तान, डेरा गाजी खान, रहीमर खान, बहावलपुर, बहावलनगर, फैसलाबाद के इलाके हैं, लोधरा के इलाके हैं, कहरोड़, पक्का, मेलसी, विहाड़ी, बुरे वाला, आरिफ वाला, हेड पंजरंद, हेड राजकान, फोटाबाज, खिची वाला, यतीम वाले, फकीर वाला, बुरे वाला, आरिफ वाला और इनकी तमाम तहसीलों जिसमें गुजरात, गुजरांवाला, हाफिजाबाद, नारोवाल, सियालकोट, डस्का, झंग के इलाके हैं, मंडी बहाउद्दीन के इलाके का जिक्र है, शेखुपुरा के इलाके हैं। इनके तमाम जिलों और तमाम तहसीलों में जितने भी शहर रह चुके हैं उनके तमाम इलाकों में ज़्यादातर मकामात पर पंजाब भर में उम्मीद की जा रही है कि 8 से लेकर 10 अप्रैल के दौरान ज़्यादातर मकामात पर मतलब अबर आलूद रहने के अलावा वक्फे वक्फे से रोजाना की बुनियाद पर बादल बनने। इस दौरान कहीं पर हल्के कहीं पर मुअत्तल से तेज़ और बाज़ मकामात पर मूसलाधार बारिश का इम्कान है। 8 और 9 अप्रैल को जनूबी पंजाब के कई मकामात पर अच्छी बारिश का इम्कान रहेगा। 9 और 10 अप्रैल के दौरान शुमाली पंजाब के कई मकामात पर मूसलाधार बारिश भी मुतवक्किल है, जिसमें खित्ता पटवार के इलाके काबिल ज़िक्र हैं। कराची से सुबह सिंध के भी कई मकामात पर अच्छी बारिश का इम्कान रहेगा, जैसा कि आपको पहले नाम लेकर आगाह किया गया। इन
इलाकों में ज़्यादातर मकामात पर 10 अप्रैल तक वक्फे से बादल बनने के इम्कान मौजूद हैं। अगर बादलों की शिद्दत रही तो कई मकामात पर हल्के से मुतदिल किस्म की बारिशों का इम्कान जरूर मौजूद रहेगा। कोयटा समेत सुबह बलोचिस्तान के कई मकामात पर अच्छी बारिशों का इम्कान है। खैबर पख्तूनख्वा के भी कई मकामात पर उम्मीद की जा रही है कि आइंदा आने वाले 3 दिनों के दौरान यानी 10 अप्रैल तक वक्फे से बारिशों के इम्कान हैं। जबकि कश्मीर गिलगित बल्तिस्तान के 100% इलाकों में उम्मीद की जा रही है कि 8 से लेकर 11 और 12 अप्रैल तक वक्फे से ज़बरदस्त बारिशें मुतवक्के हैं और कई मकामात पर मूसलाधार बारिश और पहाड़ों पर शदीद बर्फबारी का इम्कान रहेगा। तो यहाँ के सहा अफराद और मकामी अफराद मोहतात रहें और एहतियाती तदबीर अख्तियार करें और पहाड़ों पर शदीद बर्फबारी की वजह से लैंड स्लाइडिंग का खदशा मौजूद रहेगा। मोहतरम नाज़रीन, उम्मीद करते हैं आप हमारे देखिए मालूमात से मुत्तफ़िक होंगे। मुल्क भर के मौसम के हवाले से हर खबर हासिल करने के लिए बराए मेहरबानी मेंबर्स चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दें ताकि हमारी हर आने वाली नई अपडेट आप तक बर वक्त पहुँच सके। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट में। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।